बैराग जी प्लीज पिक अप द कॉल। हेलो मिस्टर बैराग जी, आपके चाहने वाली ने आपको दिल से याद की है, तो कृपया करके आप अपना जल्दी से फोन उठाइए और खूब ढेर सारी बातें कीजिए। हेलो मिस्टर बैराग जी प्लीज पिक अप द कॉल। बैराग जी आप कहाँ पे हैं? जल्दी से आप अपना फोन उठाइए, नहीं तो आपका फोन कट जाएगा। हेलो मिस्टर बैराग जी प्लीज पिक अप द कॉल।